छींक आना अल्लाह का कितना बड़ा इनाम और मौजज़ा है। इंसानी दिमाग इस तरह डिज़ाइन किया गया है कि जैसे कोई चीज़ आपके नाक में दाखिल होती है तो दिमाग पूरी तौर पर आपके गले, मुंह और आंखों को बंद होने का पैगाम भेजता है और फिर तमाम वायरस को निकालने के लिए हमें छींक आती है। तहकीक के मुताबिक सिर्फ एक छींक से 1 लाख के करीब जरासीम जिस्म से निकल जाते हैं। यही वजह है कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें छींकने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहने की तलकीन की है। कमेंट में बताइए कि अल्हम्दुलिल्लाह के जवाब में क्या करना चाहिए।